Hello students, today topic is electron interaction with the target, when electron interact with the target. So what happens when electron arrives at the target? This is the electron that arrives at the target. Target is either a electron or either a nuclear field. So it interacts in a four ways. One is a ionizational collisions and second one is the radiative collisions. Third one is the interaction with the nuclear field. This is a nuclear field. And fourth one is the interaction with the direct heat. This is called direct heat interaction with the nucleus. Ionization of a target atoms. So when fast moving electrons, this is a fast moving electrons. This is a fast moving electron. This one, and it enters the surface layer. This is called surface layer of target and it undergoes the collisions. In this process what happened, जो incident electron है वो अपनी sufficient energy जो है transfer कर देता है and it removes an electron from an atom. ठीक है, यहाँ पे ये electrons हैं तो यहाँ से electrons remove कर देता atom से. ठीक है, and incident electron जो है, this is a incident electron, this one. So it may undergo number of collisions and इतनी एक collision हुआ, then its direction will change. एक collision हुआ, then its direction will change. So on, so on. Suppose 100 keV electron यहाँ से encounter करता है, तो it will have 1000 such interactions before coming to rest. So most of the electron energy जो है वो appear कैसे होगी, target के ऊपर, it appears as a heat. So this displaced electron is called a, this one is a displaced electron, it is called as secondary electron, that is also it has a sufficient energy and it can produce further ionization of target atom. So these are few in numbers and they will produce their own track. So this is the primary electron, this is the secondary electron that comes under the, after the, again and again जब ये इसकी interactions होती हैं, transfer करता जाता है energy और अपनी direction change करता जाता है, उसी में हमें delta k's मिलती हैं जब एक secondary electron अपना एक रास्ता बना ले. So this is incoming forming electron. So this is, you can see the color of the electron. So this one is called ionization and here it is excitation. What is ionization? When the energy is lost by the incident particle, it is sufficiently large to remove an electron from an atom. Iski jo incident energy hai, it is sufficiently greater than this electron. Then it can remove an electron from an atom. So you can see this is a ejected electron, this is a ejected electron and this is a scattered photon, scattered electron. So this electron is ejected completely out from the atom, this is called ionization. Here you can see in this part the energy lost by the incident particle is not sufficient to cause ionization. This is a incoming electron. इसके पास इतनी एनर्जी नहीं है कि ये आयोनाइजेशन हो सके, इसकी आयोनाइजेशन हो सके, बट ये क्या करेगा, इसको, इस इलेक्ट्रॉन को इसने क्या किया, रेज किया, लिटिल बिट रेज किया. ठीक है, एंड ये एटम क्या है, अभी एक्साइटेड स्टेट के अंदर है. सो इंटरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन विद द टारगेट. अब टारगेट क्या है, यहाँ पे हमारे पास एनोड है. So electron interact with the target in four ways, four different ways. सबसे पहले तो क्या है, excitation of this outer shell that becomes as a heat, ionization of outer shell. ठीक है, ये excitation हो गई. Excitation means it is not removed from an electron. यहाँ पे electron जो है आपका remove हो गया. ठीक है, तो ये remove हो गया, it means it is called ionization. So ionization of the inner shell, like this is K shell, that is called K characteristic spectrum.
एंड द फोर्थ वन इज द इंट्रैक्शन विद द न्यूक्लियर फील्ड दैट इज कॉल्ड ब्रेमस्टर्लिंग और इट मेक्स अ कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम के करेक्टरिस्टिक स्पेक्ट्रम जो इनर शेल से इसका स्पेक्ट्रम बनेगा आपका ऐसे एंड दिस विल बी ऑन द कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम जो कैरेक्टरिस्टिक स्पेक्ट्रम जो है ये हमेशा अकेला नहीं आता ये कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम के ऊपर बनता है राइट नाउ कम टू द कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज में इंट्रैक्शन किस किस के बीच में होता है ये इंसिडेंट फोटोन के बीच में और के शेल इलेक्ट्रॉन के बीच में होता है इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन आया इसने क्या किया इलेक्ट्रॉन जो के शेल का है उसको हिट किया सो इस हिट के दौरान क्या हुआ इंसिडेंट फोटोन ने अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र कर दी और इसको रिमूव कर दिया शेल से ठीक है के शेल से रिमूव कर दिया सो दिस इज़ कॉल्ड इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन सो नाउ व्हाट विल हैपन हेयर इट इज़ अ वैकेंसी यहाँ पे आपकी वैकेंसी है सो वैकेंसी कैसे फील होगी जो आउटर इलेक्ट्रॉन्स हैं आउटर ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स हैं दे विल स्टार्ट मूविंग इनवर्ड फ्रॉम द आउटवर्ड आउटर शेल्स सो इस ट्रांजिशंस के दौरान जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे एक एनर्जी निकलेगी दैट इज कॉल्ड के कैरेक्टरिस्टिक्स एक्सरेज सो दिस इज कॉल्ड कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज सो दिस इज ड्यूरिंग दिस ट्रांजिशन बाइंडिंग एनर्जी ऑफ दिस सेल तो इन दोनों के बीच का जो बाइंडिंग एनर्जी डिफरेंस है इट सपोज द 70 है के शेल और दूसरा 11 है सो 70 माइनस 11 इज अ 59 ठीक है सो दिस मच ऑफ एनर्जी ऑफ अ फोटोन विल कम फ्रॉम द इजेक्टेड फ्रॉम द एज अ कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज सो दिस फोटोन इज नोन एज कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे सो दिस इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन अब ये इजेक्ट हो गया जो इलेक्ट्रॉन ये है ये और एटम के साथ आगे जाके इंटरेक्ट करेगा टारगेट एटम्स के साथ सो ऑन जब तक इसकी एनर्जी ख़त्म नहीं हो जाती नाउ कम टू द इंटरेक्शन विद द न्यूक्लियर फील्ड अब क्या है इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन आया और ये अपने न्यूक्लियस जो टारगेट का न्यूक्लियस है उसके पास पहुँच गया सो इलेक्ट्रॉन क्या है नेगेटिव चार्ज है और न्यूक्लियस क्या है पॉजिटिव चार्ज है तो नेगेटिव चार्ज जो है वो किससे अट्रैक्ट करेगा पॉजिटिव चार्ज से अट्रैक्ट करेगा ठीक है सो इससे क्या होगा इट विल डेसरेट इस एक झटके से रुका यहाँ पे और इसने अपना रास्ता चेंज कर दिया ठीक है यहाँ पे इसको एक झटका लगा कि अट्रैक्शन हुई है इसको तो अट्रैक्शन से क्या है इसकी डायरेक्शन चेंज हुई तो इस दरमियान जो एनर्जी लॉस हुई है इस इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन की इट अपीयर्स एज अ ब्रेमस्टर्लिन रेडिएशन सो एनर्जी कितनी रिलीज हुई है डिपेंड करता है डिग्री ऑफ डेसलरेशन बाय न्यूक्लियस सो इट कैन बी फ्रॉम जीरो टू मैक्सिमम एनी वैल्यू सो इफ इट इज नियर बाय बिल्कुल नियर से होके गुजरेगा आई विल शो यू इन द अदर स्लाइड दैट व्हाट इज द मॉडरेट हाई एनर्जी एंड लो एनर्जी So this process is likely to occur at a low energies, but it is dominant at a high energies. So the fourth one is a single collisions. Incident electron aaya, it directly hit the nucleus and completely stop in one collision. तो यहाँ पे directly hit किया, completely stop हो गया, तो इसकी सारी की सारी energy क्या है? It appears as a Bremsstrahlen radiation, but this interaction is very rare. But give off very high energy X-rays. So as you can see, this one is a first number. यहाँ पे incident electron आ रहा है आप देख रहे हो ये थोड़ा दूर है nucleus से ठीक है It is far away from the nucleus. So it will little bit its path will change. So its energy ये जो है ये low energy होगी ये energy है इसकी low energy. ठीक है सेकंड अगर आता है इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन आता है वो थोड़ा पास से होके गुजरता है ये वाला जो पास से होके गुजरा न्यूक्लियस से सो इट विल गिव अ मॉडरेट एनर्जी एंड द थर्ड वन दैट विल डायरेक्टली हिट टू द न्यूक्लियस विद द मैक्सिमम एनर्जी सो इट द इम्पैक्ट इज द मैक्सिमम एनर्जी दैट इज कॉल्ड हाई एनर्जी एंड द फोर्थ वन इलेक्ट्रॉन इज शोइंग व्हेन द इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन interact with the inner shell electron like a K shell electron
तो यहाँ पे आपका टकरा रहा है यहाँ पे आके, तो इट विल इजेक्ट द केशियल इलेक्ट्रॉन एंड द इलेक्ट्रॉन विल स्कैटर्ड इन अदर डायरेक्शन एंड दिस लॉस ऑफ एनर्जी विल कम एज अ कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज. ठीक है, सो दिस विल कम एज अ कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज. वॉट इज द कंक्लूजन ऑफ दिस इंटरैक्शन, इलेक्ट्रॉन इंटरैक्शन विद द टारगेट एटम. सो इंटरैक्शन बी सी एंड डी. सो इन दिस इंटरैक्शन, जो ए आपकी इंटरैक्शन थी वो क्या थी, इंसिडेंट फोटोन आया, इट गोज टू रिफ्लेक्ट डिफ्लेक्ट डिफ्लेक्ट एंड वन डेल्टा इलेक्ट्रॉन विल कम एंड दिस इज अ प्राइमरी इलेक्ट्रॉन, दिस इज अ सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन. सो इसको हम छोड़ेंगे. तो ये हमारा जो है इंट्रैक्शंस जो है, इट इज़ वेरी रेयर इन डायग्नोस्टिक रेंज ऑफ एनर्जीज, बट दीज टी थ्री दिस वन दीज थ्री दे आर वेरी रेयर इन अ डायग्नोस्टिक एनर्जीज. ठीक है, सॉरी आई वॉन्ट टू रिपीट दिस, इंट्रैक्शन ऑफ बी एंड सी, आई शो यू दिस स्लाइड अगेन. ओके, इंट्रैक्शन बी सी एंड डी, these are very rare in diagnostic range, they led to less amount of production, but this one, that incident photon that comes, like its direction will, it will cause ionization and one secondary electron will be there, that is called delta x-rays and this is a primary radiation. So ye interaction hoti rahegi jab tak ye rest pe nahi aayega. So this is common in radio diagnosis. And ionizational collision, it dominates more than 99% of the interaction process and it produces heat. So X-ray tube is not sufficient in conversion of electron energy into X-rays, but we don't have any other alternate. So we are using the X-ray tube as an interaction of radiation with matter. Like, so electron interaction with the target, more than 99% of the kinetic energy of the this projectile electron, it is converted into a thermal energy. So thermal energy mein kya hoga, the production of heat is increased directly with the tube current. So these outer shell ke sath jo ionization ho rahi hai, outer shell ke sath, that will appear as a heat. ठीक है, एज यू कैन सी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की इंटरेक्शन न्यूक्लियस के साथ भी हो रही है, इनकी इनर शेल के साथ भी हो रही है, इनका आउटर शेल के साथ भी हो रही है, इनर शेल के साथ हो रही है, ये आउटर शेल के. सो आउटर शेल के साथ जितनी भी इंटरेक्शन होती है वो इट इज़ अपीयर्ड एज अ हीट.